वेलकम बैक अगेन गाइस। एक और रिव्यू लेकर आपके पास आ गया हूँ और इस बारी हम रिव्यू करने जा रहे हैं इस बेहतरीन कीबोर्ड का। तो मैंने जैसे कहा था ना, वर्क फ्रॉम होम का ज़माना है, आपको चीज़ों की ज़रूरत पड़ती रहती है। तो ये कीबोर्ड एक ऐसी ही चीज़ है जो आपके बहुत काम आने वाला है, चाहे वर्क फ्रॉम होम का ज़माना हो या ना हो। ये एक फैंटास्टिक चीज़ है जो आपको अपने पास रखना चाहिए है अगर आप काम करते हैं टाइपिंग का, किसी भी तरह का, स्टूडेंट है, टीचर है, कोई प्रोफेशनल है। तो इट्स अ मल्टी डिवाइस कीबोर्ड और बहुत ऑसम है। स्पेसिफिकेशंस देखते हैं, इसका नाम आप देख सकते हैं, इट्स मल्टी डिवाइस, इसका नाम है K480 एंड यहाँ कह रहा है कि स्विच टाइपिंग बिटवीन योर कंप्यूटर, फ़ोन एंड टैबलेट। और जैसे आप देख सकते हैं फ़ोटो में भी, यहाँ फ़ोन लगा हुआ है, इधर पीछे एक टैबलेट रखा हुआ है और पीछे डेस्कटॉप पीसी रखा है। तो ये सब के साथ कनेक्ट हो जाता है। काफ़ी साल पहले लॉन्च हुआ था, ये कोई नई चीज़ नहीं है, लेकिन इसकी यूजेबिलिटी और बढ़ती चली जा रही है। और कीबोर्ड मुझे इतना ज़्यादा पसंद है कि इनफैक्ट मुझे भी इसको लिए हुए 2 साल हो चुके हैं और आज मैं इसका रिव्यू करने जा रहा हूँ आपके लिए। और तो बने रहिए हमारे साथ हमारे चैनल पर और लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को अगर आप नए हैं तो, और प्लीज़ शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। तो जैसे मैंने बताया, इसका नाम है लॉजिटेक K480 और लॉजिटेक का नाम आप लोगों ने सुना ही होगा, नहीं सुना है तो बहुत फेमस कंपनी, एक्सेसरीज़ बनाती है, कीबोर्ड्स एंड माउस एक्सेट्रा, बहुत अच्छी एक्सेसरीज़ बनाती है, क्वालिटी एक्सेसरीज़। तो ये K480 इनका काफ़ी रीज़नेबल प्राइस में मिलने वाला कीबोर्ड है। मैंने लगभग 2000 में लिया था और करंटली 2500 के आसपास किसी वेबसाइट पे मिल रहा है, हो सकता है स्टॉक ख़त्म हो गए हो। एक ब्लैक कलर में आता है, एक वाइट, मेरे पास वाइट वेरिएंट है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, प्लीज़ चेक इट आउट इफ़ यू वांट इट। और यहाँ आप देख सकते हैं इट इज़ कंपैटिबल विद विंडोज़, विद मैक, विद क्रोम ओएस, विद एंड्रॉयड, विद iOS। तो लिटरली आप मार्केट में अवेलेबल हर डिवाइस के साथ इसे कनेक्ट कर सकते हैं, आपका फ़ोन हो, चाहे टैबलेट हो, चाहे क्रोमबुक हो, ब्ला ब्ला ब्ला। तो अब ज़्यादा इसकी डिटेल में हमें जाने की ज़रूरत नहीं है, ये कोई फ़ोन तो है नहीं। तो इन्होंने बताया कि 24 मंथ बैटरी लाइफ, तो इसमें कोई शक की बात नहीं है। हालांकि इसमें बैटरीज पड़ती हैं, लेकिन बैटरी बैकअप इतना ज़बरदस्त है कि 2 साल से मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ, मैंने आज तक इसकी बैटरी चेंज नहीं की है। यप, तो निकालते हैं और दिखाते हैं आपको क्या है अंदर। तो उसको साइड कर देते हैं। ये रहा हमारा चमचमाता वाइट कलर का कीबोर्ड। तो थोड़ा हैवी ज़रूर है लेकिन बहुत अच्छा है। इसके अंदर हमें रखकर टैबलेट के लिए यहाँ स्पेस भी है। इस क्रेडल के अंदर आप टैब रख सकते हैं, फ़ोन रख सकते हैं, लाइक दैट और लाइक दैट, इस तरह से। देन यू कैन टाइप। तो इसका फिजिकल ओवरव्यू आपको दिखा देते हैं। एक फुल साइज्ड कीबोर्ड है। सबसे अच्छी बात इसके बारे में यह है कि ये फुल साइज्ड है, ये छोटे टैबलेटी कीबोर्ड्स की तरह नहीं है। हाँ, बैकलाइट कीबोर्ड नहीं है, वो ज़्यादातर आपको मिलेगा भी नहीं इस तरह से ब्लूटूथ कीबोर्ड्स में, बट फुल साइज़ कीबोर्ड्स हैं। कीबोर्ड है, बैक में 4 रबर की फीट है, पूरा प्लास्टिक से बना हुआ है। 4 रबर की फीट हैं जो इसको यहाँ पर अगर हम रखते हैं इस तरह से, तो अब इट्स वेरी डिफ़िकल्ट टू मूव लाइक दैट। तो ये बहुत अच्छी चीज़ है, ग्रिप अच्छी आती है बिल्कुल एकदम। और उसके अलावा यहाँ से बैटरीज डल जाती हैं इसको खोलने के बाद, जस्ट लाइक दैट। और सिंगल बैटरी है इसमें, नहीं सॉरी 2 AAA बैटरीज़ हैं जिनको आज तक चेंज करने की नौबत नहीं आई है। बैटरी बैकअप इतना अच्छा है। एंड ये पावर ऑन ऑफ बटन है, यहाँ से स्विच ऑन हो गया, लाइट जल गई और अब स्विच ऑफ हो गया। आगे देखते हैं तो पूरा लेआउट है। और कीज़ की बात करें अगर पहले, तो टेक्टाइल कीज़ है, जो फीडबैक है वो बहुत अच्छा है। हाँ, नॉइज़ी ज़रूर है, ये याद रखिए, कीज़ काफ़ी नॉइज़ी हैं और कहीं भी आप खामोशी की सन्नाटे की जगह बैठेंगे तो शोर तो मचाएंगी, लेकिन कमाल का फील दे रही है, कमाल का फीडबैक है। यू हैव टू टाइप ऑन इट, इट्स टोटली अ डिफरेंट एक्सपीरियंस। वो लोग जो प्रोफेशनल टाइपिंग सीखे हुए हैं, जो ज़्यादा टाइपिंग करते हैं, उनको इसमें मज़ा आने वाला है। सॉरी माय बैड, ये तैयार हो रहा है कि मुझे कनेक्ट करो, तो उनको इसमें बहुत मज़ा आने वाला है।
बहुत अच्छा फीडबैक है। की ट्रैवल बहुत बढ़िया है, सारी कीज़ मौजूद हैं। और अब इसका मैजिक बटन दिखाते हैं आपको। ये ऊपर मैजिक बटन है जिससे आप एक साथ 3 डिवाइसेस से कनेक्ट कर सकते हैं। यही सबसे बड़ी खासियत है इसकी। अभी नंबर 1 पर है, फिर आप घुमाएंगे नंबर 2 पे चला जाएगा दूसरे डिवाइस के साथ, फिर घुमाएंगे नंबर 3 तीसरे डिवाइस के साथ। ब्लूटूथ ऑन रखना है आपको डिवाइस का। एंड्रॉयड के लिए और विंडोज़ के लिए ये पीसी वाला बटन है, ये प्रेस करके रखना है, प्रेस एंड होल्ड। यहाँ लाइट ब्लिंक करेगी और फ़ोन में कनेक्ट हो जाएगा आपके, या टैब में कनेक्ट हो जाएगा। और iOS के लिए, क्रोम OS के लिए आपको ये आई बटन प्रेस करना है। ये थोड़ी देर प्रेस करिए, यहाँ लाइट ब्लिंक करेगी और वो आपके फ़ोन से कनेक्ट हो जाएगा। और उसके बाद टाइप करना शुरू कर दीजिए। तो ये ब्लूटूथ डिवाइस ज़रूर है, लेकिन इसमें लेटेंसी बहुत कम है, बहुत जल्दी पिकअप करता है। आप जब टाइप करते हैं एरर्स वगैरह बिल्कुल देखने के लिए नहीं मिलते हैं, और एक कमाल का टाइपिंग एक्सपीरियंस है। तो आपको लाइव दिखाते हैं डेमो। ये हमने इसको स्विच ऑन कर दिया और ये हमने अपना डिवाइस को स्टार्ट किया। ये फिंगरप्रिंट से इसको लॉगिन किया और ब्लूटूथ इसका ऑन है। तो अब हम दिखाते हैं, बूम, कनेक्टेड। अब हम इसको यहाँ से ऑपरेट कर रहे हैं। और फॉर एग्ज़ाम्पल आई हैव टू टाइप एनी साइट, अभी इंटरनेट कनेक्टेड नहीं है। तो इट्स दैट फैंटास्टिक, लाइक व्हेन यू हैव टू टाइप समथिंग, मज़ा आ जाएगा आपको एकदम इसमें। तो ये बहुत अच्छा फील देने वाला है। ये तो मैंने आपको दिखाया विंडोज़ के साथ। तो अगर ऑन द कॉन्ट्रारी हम अपना फ़ोन कनेक्ट करना चाहें इससे, देन व्हाट वी हैव टू डू, वी जस्ट हैव टू, 3 नंबर पे मैंने अपना फ़ोन कनेक्ट कर रखा है। अब ब्लूटूथ ऑन है उसमें, तो मैंने डायल को नंबर 3 पे घुमा दिया है और आप देख सकते हैं फ़ोन के अंदर ऑपरेशन स्टार्ट हो गया। ये देख सकते हैं आप यहाँ पर कर्सर ऊपर नीचे। इसके अलावा रीसेंट ऐप्स, और ये हम होम पर चले गए, रीसेंट ऐप्स, ये होम। तो ये सारे बटन्स इसके अंदर काम कर रहे हैं। ये हम फ़ोन पर चले गए, ये हम बैक आ गए। तो ईज़िली वी कैन इवन टाइप इन आवर फ़ोन कनेक्ट करने के बाद इसको। इट्स जस्ट दैट ईजी, बहुत सिंपल है। बस आपको डायल घुमाना है। और अभी मुझे वापस अपने विंडोज़ डिवाइस पर जाना है। मैंने वापस डायल को 2 पर घुमा दिया है एंड इट इज़ कनेक्टेड टू माई विंडोज़ PC। इट्स जस्ट दैट सिंपल। और मेरे पास यहाँ पर जैसे ये एंड्रॉयड डिवाइस है, मेरा टैबलेट है, तो जिस तरह से भी ये फ़ोन कनेक्ट हुआ था, ये एंड्रॉयड टैबलेट भी इससे ईजिली कनेक्ट किया जा सकता है। एंड साइमल्टेनियसली अगर मैं आपको दिखाऊं तो जस्ट अ सेकेंड, दिस इज़ माई क्रोम OS टैबलेट। इसका बैक बीच में आ रहा है, इसको हटा देते हैं। दिस इज़ माई क्रोम OS टैबलेट और आई जस्ट हैव टू ओपन इट्स ब्लूटूथ इनेबल करने के बाद मैंने 1 नंबर से कनेक्ट कर रखा है इसको एंड इट इज़ कनेक्टेड, राइट। तो इफ़ लाइक आई हैव टू टाइप समथिंग, just a second, I think it is not connected yet. Let me check, why not. या तो इसकी पेयरिंग, just hold on a sec. तो जैसा आप देख सकते हैं ये कनेक्टेड है और मैं गूगल शीट्स पे टाइप कर रहा हूँ। थोड़ी सी ब्राइटनेस कम कर दें, आपको देखने में आसानी होगी। हेलो फ्रेंड्स, तो it was that simple.
अगर ये दिख रहा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। खैर, तो यही दिखाना था आपको कि किसी भी डिवाइस के साथ हम इसे कनेक्ट कर सकते हैं बहुत इजीली, और बहुत इजीली इसको फिर दूसरे डिवाइस पर स्विच कर सकते हैं। अगर आपके पास आपका टैबलेट है और आपका फ़ोन है तो इस तरह से क्रेडल में आप दोनों डिवाइसेस भी रख सकते हैं और एक साथ दोनों पर टाइपिंग कर सकते हैं ऑफिस एप्लीकेशन स्टार्ट करके। यू कैन डू दैट वेरी सिंपल। डॉक्यूमेंट, हम ब्लैंक डॉक्यूमेंट स्टार्ट करते हैं और अभी हम यहाँ डिवाइस नंबर 1 पे, फिर हम सीधा डिवाइस नंबर 3 पर चले जाएंगे और इट स्टार्टेड। You can type in your phone also to simultaneously you can do all this. Okay, तो this is it about this keyboard. तो अगर आप ये कीबोर्ड परचेज़ करते हैं तो आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाला है हर वक्त, वर्क फ्रॉम होम हो या ना हो। ये कीबोर्ड बहुत अच्छा है, मैं इसको ज़रूर रिकमेंड करूँगा आपको, और बहुत सस्ता है। इस प्राइस रेंज में इतना अच्छा कीबोर्ड मार्केट में अवेलेबल ही नहीं है। लिंक मैं छोड़ रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में। पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो लाइक कीजिए, कमेंट में बताइए कि और क्या आप देखना चाहते हैं, इस कीबोर्ड के बारे में क्या पसंद आया। कोई सवाल हो तो वो बताइए, मैं कोशिश करूँगा आपके सवालों के जवाब देने की। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग, हैव अ नाइस डे।